हे गाइस वेलकम टू आवर मिनी ब्लॉग। आज मेरा फिर और एक पार्सल आ गया। इसमें मैंने मंगाया था साड़ी। तो देखिए फाइनली मैं ओपन कर रही हूँ। साड़ी तो मुझे बहुत ही प्यारा लगा। बहुत ही खूबसूरत है साड़ी ये देखिए मैंने ब्लैक और रेड में मंगवाया था। तो फाइनली मेरा आ गया है। मेरा बहुत खूबसूरत हमको मिला। और इसका जो कपड़ा है वो तो और भी बहुत सॉफ्ट कपड़ा है, इसलिए मुझे और बहुत अच्छा लगा।